अरे कुत्ते हमारे इलाके में कहा कर रहे हो? यार काहे को रहे हुए 4-15 न लेके बेटा चोड़ो हो रहा है। गैंग मेरी भी है, ठीक है ना। हेलो भाई, दिल्ली में लठबाज को 15 के साथ सारे कुत्ते ने लिया। अरे भाई अब का आर पार की लड़ाई बाजेगी, 15 न छोड़ेंगे ना, ठीक है ना भाई। अब की बार 15 न छोड़ेंगे ना, पिछली बार तो बच के निकल गए, अब की बार भाई उठा लेंगे घर तक। पूरे सबका दौरे व्हाट्सएप कर रू, कुत्ते गैंग बना के आ मेरे रहे भाई हैं। ने AK-47 ले लिए, पीतल भर दूंगा छाती में। अरे एम्बुलेंस तैयार करो, अब की बार महायुद्ध होएगा 15 और कुत्ते इनकी राह बांधेंगे। अरे यूं घूम रहे कुत्ता, पकड़ पकड़ है, पकड़ पकड़ है कुत्ते, तुम कुत्ते इनकी गैंग बनाओगे, 15 न मारोगे, उरे को पकड़ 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 पकड़। अरे